अस्सलाम वालेकुम एवरीवन। दोस्तों, अगर आप चाहते हैं कि आपकी खांसी मिनटों में गायब हो जाए तो मेरी इस रेमेडी को ज़रूर अप्लाई करिएगा। इसके लिए हमें चाहिए 7 अदद काली मिर्चें, छोटा सा टुकड़ा अदरक का और आधी चम्मच शहद की। ठीक है जी, इसको आप देखते रहिए, लेकिन इसी के साथ मेरे चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब करना मत भूला करें और प्लीज़ सब्सक्राइब का बटन ज़रूर प्रेस कर दिया करें। हमने इसके लिए अदरक को हमने क्रश कर दिया है और इस तरीके से, और हम जो है शहद है उसके अंदर इसके 3 ड्रॉप्स हमें अदरक के जूस के डालने हैं। और काली मिर्चें बिल्कुल फ्रेशली चॉप्ड करके हमने फ्रेशली जो है वो उसको क्रश करके, काली मिर्चें भी हमने इसका पाउडर इसके अंदर डालना है, बिल्कुल फ्रेश होनी चाहिए। तो इसको इस तरीके से ऐड करके मिक्स करके हमें चूल्हे पर पका लेना है। और फिर उसको नीम गर्म ही स्पून चेंज करके और दिन में 2 दफ़ा इस्तेमाल करें। बड़े 7 अदद काली मिर्च ले लें और बच्चे अगर 12 साल तक के हैं तो वो 3 अदद काली मिर्चों के साथ भी इसे इस्तेमाल कर सकते हैं। आप देखेंगे, आप 3 दिन तक ये अमल करेंगे तो बेहतरीन अमल है, बेहतरीन हमारी ये रेमेडी है, तो आपकी खांसी मिनटों में गायब हो जाएगी।